Hello everyone, today I, Dr. Isha Yadav, Associate Professor, Excess Institute of Pharmacy, is going to take up another very important topic of pharmacology, that is route of drug administration. As the name itself says, jaisa ki naam khud kehta hai, route means what? It is the pathway, rasta, kiska rasta, drug ka rasta. कहाँ के लिए? That is for the administration. Administration means देना. Drug कौन सा रास्ता apply करेगी, use करेगी action को produce करने के लिए. So we are going to study in this topic the various routes of drug administration के आपकी जो drug है वो कितने routes से आपकी body में दी जा सकती है. Like we know के oral रहते हैं, हम tablet ले रहे हैं, injections ले रहे हैं. So there are various routes for that. Like as you can see in this definition also. Route of drug administration is the way. ये क्या है? एक way है या एक pathway है, एक रास्ता है. किस चीज के लिए? By which the drug moves and give its pharmacological action. जिस रास्ते से drug आपकी move करेगी और आपकी body में जा करके pharmacological action को produce करेगी. Pharmacological action is what? It is the therapeutic action. Therapeutic action means, like for an example, if you are taking in medicine for the fever, आपको fever है और आपने उसके लिए जो medicine ली, तो drug जो आप ले रहे हैं, वो आपके वो fever से relief करेगी. So what the action has been produced? What is pharmacological action? That means that drug is causing what? It is the antipyretic drug. वो आपके fever को दूर कर रही है और fever दूर करना उसका pharmacological action है, उससे relief करना. So drug जो रास्ता use कर रही है, उस pharmacological action को produce करने के लिए that will be known as route of drug administration. So before proceeding further for the various routes of drug administration, के कितने routes होते हैं, कितने ways से आपकी drug आपकी body में medicine दी जा सकती है, there are few criteria. कुछ criteria हैं जो decide करते हैं कि drug को हमें किस route से देना है. Important one I am going to discuss with you all कि किस way से आप drug को दे सकते हैं. Like as you can see the very important criteria for the selection of route of drug administration. किसी भी रूट का आपको देखने से पहले कि किस रूट से ड्रग को देना है कुछ क्राइटेरियाज आपके रहेंगे. फर्स्ट वन इज द फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ द ड्रग. Physical and chemical properties of the drug. For an example, the viscosity of the drug, the stability of the drug, the disintegration power of the drug. Chemical properties like drug is acidic, drug is basic, neutralization, ionization factor, chelation factors, etc. So these are the various factors which are going to decide कि हमें drug को किस route से देना है. These are going, I am going to explain these topics in the further lecture also. Next one, very important one, that is the condition of the patient. Condition of the patient plays a very important role in deciding the route of drug administration. जो patient की condition है वो बहुत important role play करती है. कैसे play करती है? Suppose patient is unconscious, patient को बहुत pain हो रहा है या वो बहुत unconscious की condition में होश नहीं है. At that time आप उसे tablet syrup नहीं दे सकते because he or she won't be able to swallow that. वो उसको ले ही नहीं पाएगा तो आप oral route नहीं ले सकते. What we are going to prefer? हम उसको parenteral route की तरफ move करेंगे. Parenteral से देंगे, injections के form में medicine दी जाती है. That means when the patient is suffering from unconscious condition, severe pain, action is required कि हमें तुरंत action चाहिए है. So for those condition, patient की condition आपकी बहुत matter करेगी कि हमें patient को किस route से drug देनी है. If a patient is normal, कोई problem नहीं है, इतनी ज़्यादा severe condition नहीं है, oral route can be given. Oral route से tablets, syrups के form में आप medicines दे सकते हैं. Next one is what criteria? That is the site of desired action. Site means what? Site means the place. Place means कहाँ से? किस जगह से वो ड्रग हमें बॉडी में आपके क्या है, कहाँ चाहिए है उसका एक्शन. डिजायर्ड मींस हमें चाहिए. तो जो ड्रग हम ले रहे हैं वो उस ड्रग का एक्शन हमें किस पर्टिकुलर बॉडी पार्ट पे चाहिए वो भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा उस ड्रग के रूट ऑफ ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन को डिसाइड करने के लिए. नेक्स्ट वन इज वॉट? रेट एंड एक्सटेंट ऑफ एब्जॉर्प्शन ऑफ ड्रग. रेट मीन्स वॉट? द स्पीड. किस स्पीड से और दूसरा किस अमाउंट में. एक्सटेंट मींस कितने अमाउंट में ड्रग आपकी अवेलेबल है उस फार्माकोलॉजिकल एक्शन को प्रोड्यूस करने के लिए. सो दिस इज आल्सो एन वेरी इंपॉर्टेंट फैक्टर फॉर डिसाइडिंग द रूट. नेक्स्ट वन इज मेटाबॉलिज्म ऑफ ड्रग.
मेटाबॉलिज्म ऑफ ड्रग मींस वन फॉर्म ऑफ अ ड्रग इज गेटिंग कन्वर्टेड इनटू अनदर फॉर्म. दैट मींस के ड्रग आपकी वाटर सॉल्युबल है, ड्रग आपकी लिपिड सॉल्युबल है, ड्रग आपकी किस फॉर्म में है, किस कौन सा पार्ट उसको मेटाबोलाइज कर पाएगा, कितना टाइम ड्यूरेशन लगेगा मेटाबोलाइज होने के लिए. सो दैट ऑल्सो प्लेज इन वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन डिसाइडिंग द रूट ऑफ ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन. किसी भी ड्रग के रूट को डिसाइड करने के लिए ये कुछ आपके क्राइटेरियाज हैं जो एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे फॉर डिसाइडिंग द रूट ऑफ ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ एनी ऑफ द ड्रग. नेक्स्ट, प्रोसीडिंग फर्दर द चैनल्स ऑफ ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन. क्राइटेरियाज हमने डिसाइड कर लिए, नेक्स्ट वन क्या होगा, दैट मीन्स कितने चैनल्स हैं, कितने वेज हैं जिससे हम ड्रग को आपकी बॉडी में एडमिनिस्टर कर सकते हैं. सो मेजरली दे आर बीन डिवाइडेड इनटू थ्री पार्ट्स कह सकते हैं. वन इज एंट्रल, सेकंड इज पेरेंट्रल एंड थर्ड वन इज टॉपिकल. आई एम गोइंग टू डिस्कस दिस इन फर्दर वीडियो. लाइक आपके क्या है, कितने चैनल्स हैं मेजरली, एंट्रल इज देयर, पेरेंट्रल इज देयर एंड टॉपिकल इज देयर. तीन वे हैं जिससे ड्रग आपकी बॉडी में एडमिनिस्टर की जा सकती है. Now, as you can see in this classification, this is the elaborated classification for the routes of drug administration. The route of drug administration is divided into two parts. One is known as systemic, another one is known as local. Systemic related to your blood, aapke blood stream mein ja rahi hai, body mein aapke ja rahi hai, so that is systemic. Local, which you are applying locally, upper surface pe ya kahin aap apply kar rahe hai, so that is the local route of drug administration. सिस्टमिक फर्दर डिवाइडेड इंटू टू पार्ट. सिस्टमिक आपका दो पार्ट में डिवाइड है जो आपके क्या है, वन इज एंट्रल, अनदर वन इज पेरेंट्रल. एज यू कैन सी इन दिस क्लासिफिकेशन, एंट्रल किस किस को कंसिस्ट कर रहा है, ओरल रूट, सबलिंगुअल रूट, रेक्टल रूट, दिस इज द पार्ट ऑफ एंट्रल. पेरेंट्रल किसे कंसिस्ट करेगा, वन इज द इनहलेशन, सेकेंड वन इज द इंजेक्शन. इंजेक्शंस ट्रांसडर्मल भी आपके इसमें आएंगे, प्लस ट्रांसडर्मल आपके लोकल रूट ऑफ ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन में भी आएंगे. पेरेंट्रल में आपके इंजेक्शंस, लाइक इंजेक्शंस हमें कितने वे से दिए जा सकते हैं. एज यू कैन सी पेरेंट्रल क्या है आपका, पेरेंट्रल, इनहलेशन, इंजेक्शंस, ट्रांसडर्मल. इंजेक्शंस फर्दर डिवाइड इनटू वेरियस पार्ट्स, दैट इज इंट्रावेनस, इंट्रामस्कुलर, सबक्यूटेनियस, इंट्रा आर्टेरियल, इंट्रा आर्टिकुलर, इंट्राथीकल एंड इंट्राडर्मल. सो दीज आर दी वेरियस वेज बाय विच द ड्रग इज बीन गिवन थ्रू द पेरेंट्रल रूट. में आपके इंजेक्शन के थ्रू ड्रग कैसे दी जाएगी, सो दीज आर दोज. नेक्स्ट इज वॉट, लोकल. लोकल मीन्स आई ऑलरेडी टोल्ड यू दैट इज लोकल विच इज अप्लाइड ऑन दी अपर सर्फेस ऑफ द बॉडी पार्ट विच इज कंसिस्टिंग ऑफ स्किन. स्किन के अपर सरफेस पे, लाइक आप ऑइंटमेंट अप्लाई करते हैं, क्रीम्स अप्लाई कर रहे हैं, जल गए हैं, आप वहां पे क्रीम लगा रहे हैं, ऑइंटमेंट लगा रहे हैं, सो दैट इज योर लोकल रूट. एज यू कैन सी नेक्स्ट वन इज व्हाट, इंट्रानेजल. नोज के थ्रू आप ले रहे हैं, ऑक्युलर आप जो ईयर ड्रॉप्स, आई ड्रॉप्स ये यूज करें, ऑक्युलर, म्यूकोजल थ्रोट आप जो आपके ऑइंटमेंट्स लगाते हैं, आपको छाले हो जा रहे हैं, आप उनके लिए ऑइंटमेंट वगैरह माउथ में अप्लाई कर रहे हैं, सो दैट इज अ म्यूकोसल थ्रोट, दैट इज ऑल्सो द पार्ट ऑफ लोकल. वेजाइना, माउथ, ईयर में आप अप्लाई करें म्यूकोसल, दैट आई ऑलरेडी डिस्कस. नेक्स्ट इज इनहेल कर रहे हैं किसी चीज को, या ट्रांसडर्मल. ट्रांसडर्मल इज द पार्ट ऑफ लोकल ऑल्सो एंड ट्रांसडर्मल इज द पार्ट ऑफ पेरेंट्रल, दैट आई एम गोइंग टू क्लैरिफाई फर्दर. सो दिस इज वॉट, दिस इज द क्लासिफिकेशन फॉर रूट ऑफ ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन. दीज आर द वेरियस वेज by which the drugs is going to be administered in your body. So I'm going to repeat this once again. What is this? It is consisting of two parts, systemic and local. Systemic further divided into two parts, enteral and parenteral. Enteral divided into three parts. What are the routes of enteral? Oral, sublingual and rectal. Parenteral consisting of what? Inhalation, injections, transdermal. Injections further consisting of intravenous, intramuscular, subcutaneous, intraarterial, intraarticular, इंट्राथीकल, इंट्राडर्मल एक्सेट्रा. नेक्स्ट वन इज वॉट, लोकल, स्किन, इंट्रानेजल, ऑक्युलर, म्यूकोजल, थ्रू वजाइना, माउथ, ईयर एक्सेट्रा, इनहलेशन एंड ट्रांसडर्मल. नाउ एज यू कैन सी इन दिस डायग्रामेटिक व्यू के कहाँ से हम किस रूट को अप्लाई कर सकते हैं, दैट वी हैव स्टार्टेड फर्दर कि आपके कितने पार्ट्स में डिवाइडेड है. एज यू कैन सी दिस इज अ ह्यूमन बॉडी, कहाँ से आ रहा है आपका नेजल जो है आपके, ये आपकी नोज है, फ्रॉम देयर द नेजल रूट ड्रॉप्स हैं, स्प्रेज हैं, आप इससे दे सकते हैं. इनहेलेशन, ड्राई पाउडर, लिक्विड, ये आप दे सकते हैं फ्रॉम दैट. देखिए आपके पूरे एरो सारी चीजें बनी हुई है. ओरल रूट, अब ओरल रूट से आपके ये आपकी मेडिसिन फ्रॉम द माउथ आपके दी जाएगी. माउथ से आपकी मेडिसिन आपके बॉडी में क्या करेगी, फर्दर ये आपके ट्रांसफर होगी.
माउथ से आप क्या ले सकते हैं फ्रॉम द ओरल रूट? टैबलेट्स आर देयर, कैप्सूल्स आर देयर, ओरल डिसइंटीग्रेटिंग वेरियस फॉर्म ऑफ फॉर्मुलेशंस आर दीस, बकल, सबलिंगुअल, मिनी, इफोवेसेंट, थिन फिल्म्स, मेडिकेटेड गम्स आर देयर, ग्रैन्यूल्स, टॉर्चेस, लॉजेंजेस, सॉल्यूशंस, suspension, emulsion, elixir, buckle, sprays, etc. These are the various formulations. These are nothing else. These are the various formulations जिन्हें आप कहाँ से ले सकते हैं? Oral route से, through mouth आप उसको ले सकते हैं. Like next is what? Optic you can see over there. That means ear से आप क्या ले रहे हैं? That is topical, intratympanic, intracochleas are there. ये इस form के. Ocular, that means आप eye से क्या ले रहे हैं? Solutions are there, emulsion, suspension, ointment आप apply करते हैं eye के लिए, contact lenses, implant, insert, intravitreal. So these are what? That is from the ocular. Next one is what? Topical or transdermal. Topical means the under surface or the transdermal जो आप apply करेंगे on the upper surface. Like this is a hand, we are applying an ointment over here. This is the topical route. तो ये आपके क्या है? Ointment है, कोई भी ointment है, Iodex, Vicks, etc. What you are doing? You are applying that on the upper surface of the body. So that is the topical. Topical means the upper one. Transdermal, skin के ऊपर लगाया जाएगा. It is a kind of patch, एक छोटा सा patch kind of आता है. That I am going to explain further. Patch होता है which has been applied on the body surface. So drug आपकी धीरे धीरे उसे आपकी body के अंदर जाएगी, getting diffusing. Creams, lotion, gels, sprays, patches, etc. So these are what? These are the topical route which we are applying over here. Rectal, that means from where? Suppositories, enema, tablet, pessaries, gel, cream, foam, sponges, etc. Which we are applying from where? Which we are applying from the rectal route. Vagina, penis, etc. से अगर आप drug को कर रहे हैं, other forms में अगर use कर रहे हैं, so that is known as rectal route. Type of formulations which are given from the rectal route are what? Suppositories, very common example for that. Enema, tablets, pessaries, gels, cream, foam, sponges. So this is what? This is the diagrammatic representation from where various routes of drug administration के कहां कहां से आपके drug body में दी जा सकती है. As you can see this in this diagram also, one thing is there. Like that I haven't discussed. This is the diagram of skin. ये आपकी skin का diagram है body के. इसमें आपके डिफरेंट लेयर्स हैं. एज यू कैन सी आपके इंट्रामस्कुलर, सबक्यूटेनियस, इंट्रावेनस, इंट्राडर्मल. एपिडर्मिस जो है, दिस इज दी अपर लेयर ऑफ योर स्किन. अगर एपिडर्मिस में हम इंजेक्शन दे रहे हैं, कहाँ आएगा आपका? ऊपर आ रहा है. डर्मिस, आपके एपिडर्मिस के बाद जो सेकेंड लेयर स्टार्ट हो रही है, दिस इज दी लेयर फॉर योर डर्मिस. सबक्यूटेनियस, डर्मिस की जस्ट बिलो जो लेयर होगी, दैट विल बी द सबक्यूटेनियस लेयर. एंड वॉट इज मसल? After that, the last is the muscle, जिसमें आप intramuscular injections आपके apply किए जाते. This has been elaborated. आप इस elaborated diagram में भी देख सकते हैं. अगर आप, as you can see, this is the diagram of the skin. ये आपके skin के layers हैं. These are the different layers. Intramuscular, if we are going through the intramuscular route, अगर हमें muscles में injection देना है, what we are going to do? Injection सीधा आपके कहाँ आएगा? The last layer, which is known as what? That is the intramuscular, or we can say muscular layer, muscle with the vein. ये आपके muscles का portion है, ये पूरा आपके जो यहाँ आ रहा है. Next is what? Subcutaneous. Subcutaneous means जो ये आपकी third layer है, ये cutaneous की, यहाँ पे अगर हमें injection देना है, आपका कहाँ तक आएगा? सिर्फ यहाँ तक इंजेक्शन आएगा. इंट्रावेनस, दैट मींस इफ वी हैड टू अप्लाई द ड्रग टू वेन्स में, हमें डायरेक्टली ड्रग को देना है, सो व्हाट इट इज गोइंग टू बी? आपके इंजेक्शन जो लगते हैं वो इस फॉर्म में लगेगा, और डायरेक्ट ये आपकी वेन है. दिस इज द वेन विच कैरीज द ब्लड एंड ऑल. ये क्या करेगी आपके? इधर पे इंजेक्शन जाएगा. सो दीज आर व्हाट? दीज आर द वेरियस वेज कहां से आपका इंजेक्शन कहां तक जाएगा. सो दिस वाज अर्लियर आई वाज टेलिंग, दैट इज एपिडर्मिस, दिस इज द डर्मिस, नेक्स्ट इज सबक्यूटेनियस. यहां इंजेक्शन लगना है या मस्कुलर लगना है, दैट डिपेंड्स कि हमें जो क्राइटेरियाज थे उनके बेसिस पे डिसाइड होगा कि किस उससे दी जानी है. After this, we are going to elaborate the various route of drug administration के कितने routes हैं drug आपको दी जानी है. So after oral route of drug administration, we were moving towards the another route of drug administration, that is sublingual route of drug administration.
सबलिंगुअल रूट ऑफ ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन एज यू कैन सी इन दिस डायग्राम. इस डायग्राम में आप देख सकते हैं कि टंग ऊपर है और टैबलेट कहाँ है. दिस इज द टैबलेट विच इज बीन प्लेस. तो अगर आप टैबलेट को अपने टंग के नीचे रख रहे हैं दैट इज नोन एज द सबलिंगुअल रूट ऑफ ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन. आप इसमें ड्रग कहाँ प्लेस करेंगे, अपने टंग के नीचे आपने प्लेस की है. सो सबलिंगुअल इज वॉट, वेयर द डोजेस फॉर्म इज प्लेस्ड अंडर द टंग. जहां पर डोजेस फॉर्म टंग के नीचे रखी जाएगी दैट रूट इज गोइंग टू बी नोन एज सबलिंगुअल रूट ऑफ ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन. रैपिडली एब्जॉर्ब्ड बाय सबलिंगुअल म्यूकोसा. जैसे ही ड्रग आप अपने टंग के नीचे रखेंगे जो सबलिंगुअल आपका म्यूकोसा है, जो लेयर है, वो उसको क्या करेगा, रैपिडली एब्जॉर्ब कर लेगा. रैपिडली मीन्स वॉट, रैपिडली मीन्स फास्ट. नेक्स्ट रूट इज वॉट, बकल रूट. बकल रूट इज एज यू कैन सी इन दिस डायग्राम, पिक्चर में भी आप देख सकते हैं कि बकल रूट में आपके क्या है, आपका जो माउथ है, माउथ की जो अपर लिप है उसका पोर्शन उठा करके कॉर्नर पे आपके टैबलेट को रखा जाएगा. सो व्हाट इज दिस, एज यू कैन सी दिस इज ये आपके अपर लिप्स है. इस अपर लिप्स में आपके ऊपर इस टैबलेट को रखा गया है. धीरे धीरे ये आपकी टैबलेट क्या करेगी, एज यू कैन सी जस्ट अप्लाई किया, एक घंटे बाद आपकी ये है, उसके बाद आप देखेंगे 10 मिनट्स, इसके बाद आप देख रहे हैं कि क्या हो रहा है. सो दिस इज वॉट, दिस इज दी बकल रूट. अगर आप अपने लिप्स को ऊपर करके कॉर्नर पे एक जगह अगर आप टैबलेट लग रहे हैं दैट इज नोन एज दी बकल रूट. यू कैन सी दिस बकल इज वॉट, वेयर द डोजेस फॉर्म इज प्लेस बिटवीन गम्स एंड दी इनर लाइनिंग ऑफ दी चीक. आपके जो गम्स हैं और जो चीक है उसके बीच में अगर आपने ड्रग को लिख रखा हुआ है सो दैट इज नोन एज बकल रूट. इसको बकल पाउच भी बोलेंगे. एब्जॉर्ब्ड बाय बकल म्यूकोसा. अब ये आपके वो आपके सबलिंगुअल म्यूकोसा था सबलिंगुअल रूट में, यहाँ पे क्या होगा, आपके बकल म्यूकोसा है जो उस ड्रग को एब्जॉर्ब करेगा. सो दिस इज द बकल रूट ऑफ ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन. नेक्स्ट, एज यू कैन सी देर आर दी फ्यू एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस ऑफ दी बकल रूट ऑल्सो. एज यू कैन सी बकल रूट में आपके क्या है एडवांटेज, सबसे पहला अवॉइड करेगा फर्स्ट पास इफेक्ट को. इस ड्रग को आपके जीआईटी में जाके डिसॉल्व होना ही नहीं है, डिसइंटीग्रेट नहीं होना है. आपने ऊपर अपने रखा हुआ है चीक्स और गम्स के बीच में, ड्रग आपकी क्या करेगी, धीरे धीरे यहीं से डिसॉल्व होके आपके बॉडी में सिस्टमिक सर्कुलेशन में जाएगी. सो इट इज अवॉइडिंग द फर्स्ट पास इफेक्ट. वेयर इज वी आर व्हेन यू आर टेकिंग टैबलेट, बॉडी में जाती है वो आपकी डिसइंटीग्रेट होगी, डिसॉल्व होगी, आपके एसिड्स के साथ कंबाइन होगी, तब जाके आपके आगे जाके मेटाबोलाइज होगी. तो ये आपका रूट एक हद तक फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म को आपके अवॉइड करेगा. तो ये एडवांटेज है. रैपिड एब्जॉर्प्शन, एब्जॉर्प्शन भी आपका फास्ट होगा और ड्रग की स्टेबिलिटी भी बनी रहेगी, स्टेबल रहती है ड्रग. डिसएडवांटेज क्या है इसका, इनकन्वीनियंस. इनकन्वीनियंस ऑब्वियसली अगर हम अपने चीक्स और गम्स के बीच में किसी टैबलेट को या किसी ड्रग को प्लेस कर रहे हैं इट इज गोइंग टू कॉज अनकंफर्टेबलनेस. अनकंफर्टेबल हम रहेंगे क्योंकि हमें कुछ अजीब सा फील होता रहेगा. सो व्हाट इट इज कॉजिंग, इट इज कॉजिंग द इनकन्वीनियंस. एडवांटेज इज लॉस्ट इफ सॉलोड. अगर हमने टैबलेट यहाँ प्लेस की और क्या करा, हमारी गलती से या बाय मिस्टेक वो टैबलेट क्या हो गई, सॉलो हो गई, हम ध्यान नहीं दे पाए टैबलेट क्या है, हमने उसको ले बॉडी में अंदर चली गई, तो क्या उसका इफेक्ट प्रोड्यूस नहीं होगा. दिस इज द सेम थिंग देखें कि एडवांटेज क्या हो जाएगा आपका, लॉस्ट हो जाएगा. कब लॉस्ट हो जाएगा, जब आप उस ड्रग को सॉलो कर लेंगे. हमें रखना ऊपर है गम्स और लाइनिंग के बीच में, वहीं पर रह के ड्रग को आपके डिसॉल्व होके आपके जाना है सिस्टमिक में, बट वो ड्रग हमने सॉलो कर ली. सॉलो कर ली तो कोई एडवांटेज होगा ही नहीं, कोई एक्शन प्रोड्यूस नहीं कर पाएगी. स्मॉल डोज लिमिट, दिस इज द मेजर डिसएडवांटेज कि हम बड़े साइज की टैबलेट या इनको अपने बकल रूट से नहीं ले सकते. देर इज द लिमिट. लिमिट क्या है कि स्मॉल डोज, छोटी जो टैबलेट्स होंगी, छोटी जो मेडिसिन होंगी उनको रख सकते हैं. अ बिगर साइज फॉर्म ऑफ टैबलेट कान बी प्लेस इन साइड द बकल रूट. सो दिस इज वॉट, दिस इज अबाउट द बकल रूट. नाउ एज यू कैन सी द अनदर पार्ट ऑफ दैट, the rectal root. Rectal root, I already told you, rectal root अगर आप medicines को vagina और इन root से अगर आप ले रहे हैं, so what it is going to be known as, it is known as the rectal root लिया जाता है. diagram में मैंने आपको दिखाया था कि rectal root कहाँ है. तो rectal root से अगर आप drugs को ले रहे हैं
तो वो क्या कहलाएगा? रेक्टल रूट. ये किस लिप में एडमिनिस्टर होता है? फॉर एग्जाम्पल सपोजिटरीज, फॉर्मुलेशंस भी मैंने आपको बताई थी, तो दोज आर दी सपोजिटरीज इज द मोस्ट कॉमन फॉर्मुलेशन जो आपके रेक्टल रूट से दी जाती है. ड्रग आपके रेक्टल रूट में प्लेस करके छोड़ दी जाती है, देयर इट गेट डिसॉल्व, धीरे धीरे उसकी आपकी जो वैक्सिंग सब्सटेंसेज है सारे डिसॉल्व होकर आपके बॉडी के अंदर पहुंच जाएंगे. In this form, a drug is mixed with waxy substance. That I already told you कि इस जो rectal root में जो drug है, जो उसके constant है, उसे एक wax-like substance के साथ mix किया जाता है, like in suppository, जो आपका क्या करेगा, dissolve और liquefied हो जाएगा after it is inserted into the rectum. जैसे ही drug को आप rectum root में रखेंगे, तो जो waxy substance है, वो क्या हो जाएगा? आपका dissolve हो जाएगा. और constant क्या होंगे? आपके release हो जाएंगे. कॉन्स्टेंट रिलीज होंगे, बॉडी में आपके सिस्टमिक सर्कुलेशन में जाएंगे, एक्शन प्रोड्यूस करेंगे जो हमें डिजायर्ड एक्शन चाहिए था. सो दिस इज व्हाट, दिस इज द रेक्टल रूट. देयर आर द फ्यू एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस ऑफ दिस रेक्टल रूट आल्सो. एडवांटेज, फर्स्ट ऑफ ऑल चिल्ड्रंस में आप क्या है, इसे यूज कर सकते हो, कोई एसिड प्रॉब्लम नहीं है. लिटिल और नो फर्स्ट पास इफेक्ट. इस ड्रग का बहुत थोड़ा सा हो सकता है कि कोई फर्स्ट पास इफेक्ट शो करे, अदरवाइज कोई भी फर्स्ट पास इफेक्ट नहीं होगा. Used in the condition of vomiting or unconscious. अगर patient को vomiting हो रही है, patient unconscious है, तो क्या है, वो oral route से drug नहीं ले पा रहे, in that case हम क्या कर सकते हैं, हम rectal route follow कर सकते हैं. हमें drug को लेके place करना है, drug place करनी है, so that can be done easily. और जैसे children's है, वो आपके oral route से नहीं ले रहे, तो rectal route से आप उन्हें medicine apply दी जा सकती है. So it is used in the condition of vomiting. बार बार vomit आ रही है, जैसे ही tablet ली, medicine लिया, vomiting होगी, फिर लिया, फिर, तो you can go for the rectal route, के vomiting का कोई chance ही नहीं है. Unconscious है patient, तब आप higher concentration is rapidly achieved. ये जो आपका रेक्टल रूट है, इसकी सबसे बड़ी आपका एडवांटेज है कि जो हाई कंसंट्रेशन है, वो ड्रग का बहुत फास्ट आ जाएगा, बहुत जल्दी आपको मिल जाएगा, बिकॉज अब डायरेक्टली आपने वहां पे प्लेस किया, डिसॉल्व होकर ड्रग आपकी बॉडी में सिस्टमिक सर्कुलेशन में रिलीज हो जाएगी. अब इसका डिसएडवांटेज, डिसएडवांटेज सबसे पहला डिसएडवांटेज तो यही है कि इनकन्वीनियंट है. ऑब्वियसली नो वन इज कंफर्टेबल इन टेकिंग द मेडिसिन फ्रॉम द रेक्टम और द रेक्टल रूट. कि रेक्टल रूट से मेडिसिन लेने में कोई भी कंफर्टेबल नहीं है, अनलेस अंटिल की उसकी मजबूरी हो. सो इट इज इनकन्वीनियंट. एब्जॉर्प्शन इज स्लो. ड्रग आपकी क्या है, धीरे धीरे एब्जॉर्ब होगी. कंसंट्रेशन तो हमें उसकी मिल जाएगी कि ड्रग की कंसंट्रेशन, बट उसे एब्जॉर्ब भी तो होना है. बट तो एब्जॉर्प्शन क्या होगा, स्लोली एब्जॉर्प्शन होगा. इरिटेशन और इन्फ्लामेशन. रेक्टम की जो आपका पार्ट है, उस पार्ट पे कुछ ड्रग्स हो सकता है किसी पर्टिकुलर पर्सन को इन्फ्लामेशन, दैट इज स्वेलिंग भी कॉज कर सकती हैं और इरिटेशन भी कॉज कर सकती है, कुछ इचिंग या इनकी प्रॉब्लम भी अराइज हो सकती है. सो दिस इज व्हाट, दिस इज द रेक्टल रूट. सो दीज आर द फ्यू एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस ऑफ द रेक्टल रूट. नाउ मूविंग टुवर्ड्स द अनदर रूट ऑफ ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन, दैट इज द सिस्टमिक. सिस्टमिक में कौन सा रूट ऑफ ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन, पेरेंट्रल. पेरेंट्रल आपके क्या है, दैट मींस आपके बॉडी में जो इंजेक्शंस दिए जा रहे हैं, मैंने आपको पहले भी डायग्राम में दिखाया, इंट्रामस्कुलर, इंट्राडर्मल, इंट्राथीकल, आप इनको यूज करें, तो दैट इज द पेरेंट्रल रूट ऑफ ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन. पेरेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन इज व्हाट, इट इज इंजेक्शन और इन्फ्यूजन. इंजेक्शन या इन्फ्यूजन को हम किसकी हेल्प से देंगे, मींस ऑफ अ नीडल, सुई की हेल्प से, या कैथेटर जिसको इंसर्ट किया जाता है बॉडी के अंदर देने के लिए, जो प्लास्टिक के आपके बने होंगे डायरेक्टली इंसर्टेड इनटू दैट, तो कैथेटर की हेल्प से दें या नीडल की हेल्प से अगर हम बॉडी में आपके ड्रग को दे रहे हैं, सो दैट विल बी नोन एज पेरेंट्रल रूट. पेरेंट्रल इज द कॉम्बिनेशन ऑफ टू ग्रीक वर्ड्स. ये दो ग्रीक वर्ड्स को कंबाइन करके बनाया गया है, दैट इज पैरा. पैरा मीन्स वॉट, इट मीन्स आउटसाइज एंड एंट्रॉन. एंट्रॉन का मतलब क्या हुआ, इंटेस्टाइन. हमने क्या किया, पैरा और एंट्रॉन को कंबाइन करके एक वर्ड दिया गया, दैट इज पेरेंट्रल. इट इज इन कॉम्बिनेशन ऑफ टू ग्रीक वर्ड्स, दैट इज नोन एज पेरेंट्रल रूट. इनको कंबाइन करके कि भाई बाहर से आप कहां दे रहे हो, डायरेक्टली इंटेस्टाइन में आपने ड्रग को देना है, सो दैट इज पेरेंट्रल. This route of administration bypasses the elementary canal. आपके मेरी वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट के आपके इस फॉर्म ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ ड्रग में
एलिमेंट्री कैनाल जीआईटी को आपकी ड्रग को पास नहीं करना पड़ता है, फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म इसमें नहीं होगा। तो ये इस ड्रग को आपके यहां से पूरा जीआईटी एसिड्स को ट्रैवल ही नहीं करना है, डायरेक्टली आपके ब्लड स्ट्रीम में जाके जाएगी। तो जब ड्रग स्ट्रीम में जाएगी तो एक्शन भी फास्ट प्रोड्यूस करेगी। तो दिस इज व्हाट, दिस इज द एडवांटेजेस दैट आई एम गोइंग टू डिस्कस लेटर ऑन ऑल्सो। सो सिस्टमिक में आपका जो स्टार्ट किया है दैट इज पेरेंट्रल, पेरेंट्रल निडल्स की हेल्प से जो आप इंजेक्शंस लेते हैं, कॉमन एग्जांपल्स आर देयर। सो दैट इज द पेरेंट्रल रूट ऑफ ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन। पेरेंट्रल रूट ऑफ ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन डिवाइडेड इनटू वेरियस पाथ्स, बहुत सारे पाथ्स हैं इसके, किस किस से दे सकते हैं। इंजेक्टेबल्स हैं आपके, इंजेक्टेबल्स कहाँ कहाँ से दिया जा सकता है, वेन में दे रहे हैं, इंट्रावेनस, इंट्रामस्कुला, सबक्यूटेनियस, इंट्रा आर्ट्रियल, इंट्रा आर्टिकुला, इंट्राथीकल, इंट्राडर्मल। सो दीज आर दी वेरियस रूट्स कि आप जो इंजेक्शंस लगा रहे हैं बॉडी के कहाँ कहाँ किस किस लेयर में आपके जा सकता है। इनहेलेशन, आपके इनहेलेशन मीन्स यू आर टेकिंग दी मेडिसिन डायरेक्टली इन टू दी लंग्स में, अगर आपके जा रही है इनहेल कर रहे हो आप, सो दैट इज दी इनहेलेशन। सो दीज आर दी वेरियस व्हाट, दीज आर दी वेरियस इंजेक्टेबल फ्रॉम वेयर द ड्रग कैन बी टेकन। Moving towards one by one, all the routes of parenteral, first of all is intravenous. Intravenous, as you can see in this, ke veins mein directly drug ko kya karna hai, apply karna hai. Aap isme dekh sakte hai, ye aapke vein hai, aapko jab ye dekhe, ye lagi hui hai drug aapki yahan pe directly veins. Maine aapko bataya tha ki skin ke andar jab hum layer mein apply kare, veins jo hai, wahan pe drug aapki apply ki jayegi. So this is what intravenous. Intravenous advantage is what? First of all, very important advantage, that is bioavailability is 100%. Bioavailability means the amount of drug which is available to produce the action. As I discussed in the earlier one, के oral route में आपके first pass metabolism हो रहा है, जिसकी वजह से हमें पूरी drug available नहीं है action को produce करने के लिए. Only 70, 75, 60% of the drug is available. Whereas in the parenteral route, what is that? 100% drug is available to produce the action. मतलब पूरी ड्रग क्यों present है हमारे पास, पूरी ड्रग हमें क्यों मिल रही है, क्योंकि हमारी ड्रग पे ना ही किसी एसिड का इफेक्ट पड़ रहा है, ना ही किसी जूसेस का इफेक्ट पड़ रहा है, डाइजेस्टिव जूसेस। तो इन सारी चीज़ों को वो अवॉइड करिए। ब्लड कहाँ जा रही है, डायरेक्टली ब्लड स्ट्रीम में जा रही है। जैसे ही आपने ब्लड को इंसर्ट किया, वेन्स में आपके जाएगी, वेन्स में आपके ब्लड है, डायरेक्टली ब्लड में आपके चली गई ड्रग, तो एक्शन भी फास्ट प्रोड्यूस करेगी एंड 100% ड्रग इज अवेलेबल टू प्रोड्यूस दी एक्शन। सो बायोअवेलेबिलिटी इज वॉट, इट इज द अमाउंट ऑफ ड्रग विच इज अवेलेबल टू प्रोड्यूस दी फार्माकोलॉजिकल एक्शन। सो दिस इज द बेस्ट थिंग कि हमें पूरी ड्रग अवेलेबल है एक्शन को प्रोड्यूस करने के लिए। नेक्स्ट वन द एडवांटेज, डिजायर्ड ब्लड कंसेंट्रेशन कैन बी अचीव। जितना हमें कंसेंट्रेशन चाहिए है उतना पूरा हमें मिलेगा, क्योंकि ये ड्रग आपकी पूरी अवेलेबल होगी। तो जितनी हमारी डिजायर्ड है कि हमें इतना चाहिए है, बिकॉज ओरल में हम ये चीज़ नहीं कर सकते कि हमें ये हो कि नहीं हमें इतना डिजायर्ड है तो इतना ही मिलेगा। ऑब्वियसली इट्स गोइंग टू गेट रिड्यूस ड्यू टू द फर्स्ट पास इफेक्ट। वेयर इज इन दिस, इट्स कन्फर्म कि हमें जितना डिजायर्ड है, जितना हमें चाहिए कंसेंट्रेशन, वी कैन अचीव दैट। लार्ज क्वांटिटीज कैन बी गिवन, आपकी लार्ज क्वांटिटीज भी आपकी दी जा सकती हैं मेडिसिन की, कोई प्रॉब्लम नहीं है। वॉमिटिंग एंड डायरिया की कंडीशन में आप इसे बहुत ईजिली दे सकते हैं वॉमिट, क्योंकि ओरल रूट नहीं है कि टैबलेट ली और तुरंत वॉमिट हो गया। वॉमिट हो रही है, पेरेंट्रल आप दे रहे हैं, कोई इशू नहीं है, कोई दिक्कत नहीं होगी। डायरिया की कंडीशन में दे सकते हैं आप, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इमरजेंसी सिचुएशन में, कभी भी इमरजेंसी की सिचुएशन होती है, तुरंत हमें एक्शन प्रोड्यूस चाहिए, हमें उसका तुरंत पेशेंट को रिलीफ चाहिए, पेन बहुत सीवियर है, उन कंडीशन में हमेशा पेरेंट्रल रूट को ही आपके लिया जाएगा। फर्स्ट पास अवॉइडेड, दैट आई ऑलरेडी डिस्कस कि ये आपकी फर्स्ट पास इफेक्ट को बिल्कुल भी नहीं सफर करेंगे। पूरी ड्रग अवेलेबल है तो फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म पूरी तरीके से अवॉइडेड है, आपका नहीं होगा। गैस्ट्रिक मैनिपुलेशन अवॉइडेड, जब फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म आपका नहीं हो रहा है तो जो आपकी गैस, क्योंकि आपकी ड्रग को जीआईटी से ट्रैवल ही नहीं करना है, जब ट्रैवल नहीं करना है तो उधर की जितनी भी चीजें वहां पर है उससे उसको फर्क नहीं पड़ेगा। तो जो भी आपके गैस्ट्रिक से आपको प्रॉब्लम हो रही थी वो आपकी क्या हो जाएंगी, अवॉइड हो जाएंगी। सो दीज आर दी एडवांटेजेस ऑफ आपके पेरेंट्रल रूट, और वी कैन से द इंट्रावेनस रूट ऑल्सो। दीज आर दी एडवांटेजेस, ये पेरेंट्रल के भी एडवांटेज हैं और आपके इंट्रावेनस के भी हैं। नाउ देयर आर व्हाट, देयर आर फ्यू डिसएडवांटेजेस। अब जैसा मैंने पहले भी कहा था कि अगर किसी के एडवांटेज हैं तो उसके डिसएडवांटेज भी होंगे।
सबसे पहला डिसएडवांटेज तो यही है कि ये आपका कैसा है, जैसे ही इंजेक्शन लेंगे पेन होता है, सो इट्स नॉट पेन फ्री, इट्स नॉट कन्वीनियंट टू टेक, पेन होगा, कन्वीनियंट नहीं है, किसी स्किल्ड पर्सन की हमें ज़रूरत होगी, बिना किसी स्किल्ड पर्सन के हम इन ड्रग्स को, इंजेक्शंस को ले ही नहीं सकते. तो एज यू कैन सी व्हाट आर द डिसएडवांटेजेस, इट मे कॉज इरिटेशन, इरिटेशन कॉज कर सकता है, इंजेक्शन आप लगा रहे हैं, हो सकता है कुछ क्लॉट का फॉर्म हो जाए, कुछ इरिटेशन कॉज कर दे, थ्रोम्बोफिलिटिस कॉज कर सकता है, ब्लड क्लॉट आपके डिपॉजिट हो सकता है, आपने दिया, आपने कभी अगर ऑब्जर्व किया हो, किसी ने सफर किया हो कि जैसे ही इंजेक्शन दिया वहां पे आपको थोड़ी स्वेलिंग आ गई, क्लॉट का डिपोजिशन हो गया, ये भी प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, और प्रॉपरली अगर ना लगे तो ये क्लॉट डेथ भी कॉज कर सकते हैं. ऑलवेज क्या है आपका, ये आपका कभी भी फीजिबल नहीं है. अगर हम कहें कि ये हमेशा फीजिबल है, नहीं है, पेन होगा, वी आर नॉट फीजिबल, सो इट्स नॉट फीजिबल, ऑलवेज इट्स नॉट फीजिबल. लेस सेफ, सेफ कम है, क्यों, क्योंकि ओरल रूट से वी आर अवेयर कि इससे हमें कोई पेन नहीं हो रहा, इससे कोई क्लॉट नहीं बनेगा, ऐसा नहीं है कि हमने ड्रग लिया और वो एक्यूमुलेट हो गई, आपकी इकट्ठा हो गई. बिकॉज हम देखा होगा कि जब आपको इंजेक्शन दिया जाता है, दे टोल्ड यू टू डू समथिंग लाइक दैट, कि आपको उसे रब करना है, उसको आपकी बॉडी में डिस्ट्रीब्यूट करना है, बिकॉज अदरवाइज वो ड्रग आपके क्लॉट का फॉर्मेशन कर सकती है. तो आपका लेस सेफ है ये आपका कंपैरेटिव. टेक्निकल असिस्टेंस इज रिक्वायर्ड, बिना टेक्निकल असिस्टेंस के जिस पर्सन को इंजेक्शंस लगाने आते हैं वही लगा सकेगा, हर कोई इसे नहीं अप्लाई कर सकेगा. डेंजर ऑफ इन्फेक्शन, डेंजर ऑफ इन्फेक्शन एंड एक्सपेंसिव. डेंजर ऑफ इन्फेक्शन इज व्हाट, ऑब्वियस सी बात है कि अगर हम ले रहे हैं, हो सकता है अगर पूरी ड्रग जब अवेलेबल है एक्शन प्रोड्यूस करने के लिए, तो पूरी ड्रग हमें अगर साइड इफेक्ट भी देगी तो साइड इफेक्ट भी ज़्यादा हो सकते हैं, इसके इन्फेक्शन होने के चांसेस ज़्यादा होंगे. एक्सपेंसिव है ये आपकी ड्रग, इकोनॉमिकल नहीं है, कंपैरेटिव टू दी ये रूट आपका इकोनॉमिकल में नहीं है, चीप नहीं है. इंजेक्शन लगाने के लिए टेक्निकल पर्सन चाहिए, मेडिसिन भी आपकी कॉस्टली आती है, सो दिस इज व्हाट इट इज, एक्सपेंसिव. लेस कन्वीनियंट एंड पेनफुल, लेस कन्वीनियंट, कन्वीनियंट तो है ही नहीं, जैसे ही आप इसको लगवाएंगे आपको पेन होगा, सो इट्स नॉट कन्वीनियंट एट ऑल. सो दीज आर व्हाट, दीज आर द डिसएडवांटेजेस ऑफ पेरेंट्रल रूट, एंड वी कैन ऑल्सो से दैट दिस इज द डिसएडवांटेजेस ऑफ इंट्रावेनस ऑल्सो, दिस इज द कंबाइंड एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस ऑफ पेरेंट्रल रूट. नाउ एज यू कैन सी, नेक्स्ट वन इज व्हाट, इंट्रा मस्कुलर रूट. इंट्रा मस्कुलर रूट अगेन द पार्ट ऑफ द पेरेंट्रल ओनली, वी आर डिस्कसिंग वन बाय वन. वेन्स में अगर इंजेक्शन लग रहा है इट्स इंट्रावेनस, मसल्स में अगर हम लगा रहे हैं सो व्हाट, इंट्रा मस्कुलर. दीज आर द फ्यू एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस ऑफ इंट्रा मस्कुलर. एज यू कैन सी, एडवांटेज क्या है, एब्जॉर्प्शन रीजनेबली यूनिफॉर्म. ऑब्वियस ही बात है कि पेरेंट्रल में आपकी ड्रग यूनिफॉर्मली एब्जॉर्ब हो जाएगी, सो दिस इज द एडवांटेज. रैपिड ऑनसेट ऑफ एक्शन, ऑलरेडी टोल्ड यू इन द पेरेंटल के क्या एडवांटेज हो सकता है, फास्ट एक्शन प्रोड्यूस करेगा. पेशेंट अनकॉन्शियस है, इमरजेंसी की कंडीशन, इन दैट कंडीशन दिस रूट इज द बेस्ट रूट जो आपके दिए जा सकते हैं. माइल्ड इरिटेंट्स कैन बी गिवन, थोड़ी बहुत अगर इरिटेशन है, लाइक ओरल में हम ड्रग ले रहे थे, इरिटेशन कॉज कर रही थी, वॉमिटिंग हो जा रही, यहाँ पे माइल्ड मीन्स बहुत हल्के अगर इरिटेंट भी हैं तो वो भी आपके से लिए जा सकते हैं. फास्ट पास अवॉइड करेगा, फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म होगा ही नहीं आपके. गैस्ट्रिक, जो ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ कि गैस्ट्रिक फैक्टर्स भी अवॉइडेड रहेंगे, ऐसे जूसेस, एचसीएल एसिड्स एक्सेट्रा कुछ भी नहीं है, तो ये सारे फैक्टर्स आपके होंगे ही नहीं. सो दीज आर व्हाट, दीज ऑल आर दी एडवांटेजेस. डिसएडवांटेजेस ऑफ दिस रूट दैट इज इंट्रामस्कुलर, ओनली अप टू 10 ml ऑफ द ड्रग कैन बी गिवन थ्रू द इंट्रामस्कुलर रूट. लोकल पेन एंड एप्सीज आपके हो सकता है, क्या हो सकता है, पेन होगा वहाँ पे, कुछ आपको घाव जैसा हो गया, आपको वहाँ पे थोड़ी सी स्वेलिंग आ गई, सो दैट कैन ऑल्सो बी देयर. एक्सपेंसिव है, इन्फेक्शन कॉज कर सकता है, नर्व को भी डैमेज कर सकता है, इनकेस अगर आपने प्रॉपरली नहीं लिया तो इट मे डिस्ट्रॉय दी नर्व्स ऑल्सो. सो दीज आर दी फ्यू एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस ऑफ इंट्रामस्कुलर रूट. नेक्स्ट इज वॉट, सबक्यूटेनियस. सबक्यूटेनियस एज यू विल सी इन द डायग्राम ऑल्सो के सबक्यूटेनियस आपकी थर्ड लेयर थी स्किन की, दैट मीन्स हमें ड्रग को कहाँ प्लेस करना है, स्किन की अंदर उस थर्ड लेयर में आपके जो थी, ये आपका जो लेयर था इस पोर्शन में अगर हमें ड्रग को देना है, सो वी आर अप्लाइंग इट वेयर, इन टू दी इंसर्ट करनी, अंदर देनी है. एज यू कैन सी इन दिस पिक्चर ऑल्सो कि ये जो आपके कहाँ पर दे रही है, डायरेक्टली इंजेक्शन आपके अंदर लेयर में जाएगा, सो दैट इज व्हाट, ये आपके कुछ ड्रग्स को अगर प्लेस करने के लिए सबक्यूटेनियस रीजन में देने के लिए किया जाएगा.
इंजेक्टेड अंडर द स्किन, स्किन के अंदर डीपली आपके देना. एब्जॉर्प्शन इज स्लो सो एक्शन इज प्रोलॉन्ग्ड. ये जो आपका सब क्यूटेनियस रूट होता है इसमें आपके ड्रग का एक्शन कंपैरेटिव टू द इंट्रावेनस, कंपैरेटिव टू द इंट्रामस्कुलर आपका कम होगा बिकॉज स्किन के उधर आपकी जाएगी, आपकी वेन्स में ब्लड सिस्टमिक सर्कुलेशन में बाद में आएगी. फॉर एन एग्जाम्पल इम्प्लांट्स, इम्प्लांट्स का मतलब है कि प्लांट करना किसी टैबलेट को, किस जो चीज़ आपको करनी है दैट इज इम्प्लांटेड इनसाइड द स्किन. क्या करते हैं, टैबलेट है या कोई भी कैप्सूल, अगर आपको पोरस कैप्सूल है या टैबलेट है उसको क्या करा हमने, इंसर्ट करा. कहाँ इंसर्ट किया, लूज टिश्यू में. लूज टिश्यू आपकी स्किन का जो एरिया है, अगर हमें टैबलेट्स, फॉर एन एग्जाम्पल अगर आपको टैबलेट या कैप्सूल को बॉडी के अंदर सब क्यूटेनियस लेयर में डालना है विदाउट द इंजेक्शन, आप क्या करेंगे वहां पे इंसाइज करेंगे. इंसाइज मीन्स कट लगाएंगे. कट लगाया उस स्किन के पोर्शन में, आपने ड्रग को वहां पे प्लेस किया, स्किन पे आपने क्या कर दिया, स्टिचेस लगा दिए. ये लिखा हुआ है यहाँ पे कि इंसिजन, इंसिजन मीन्स कट लगाना. कहाँ लगाने, स्किन में लगाने, क्योंकि सब क्यूटेनियस का मतलब ही है कि कहाँ पे अप्लाई कर रहे हो, स्किन के अंदर आप लेयर में करना है, सब क्यूटेनियस रीजन ऑफ द स्किन में अप्लाई करना है. तो इधर वी कैन डू इट बाय द इंजेक्शन, के इंजेक्शन सीधा आपके सब क्यूटेनियस रीजन में जा रहा है. अगर हमें टैबलेट या कैप्सूल को वहां पे प्लेस करना है सो फॉर दैट हमें ऑब्वियसली बात एक वुंड क्रिएट करना पड़ेगा, एक कट लगाना होगा स्किन में सबक्यूटेनियस रीजन के लिए. आपको उसमें टैबलेट और कैप्सूल डालेंगे, देन आप उसको क्या करेंगे, स्टिच करेंगे. स्टिच करेंगे सो दैट इज नोन एज इम्प्लांट, एंड विच वेयर इट इज डन इन दी सबक्यूटेनियस रूट. एग्जाम्पल कुछ हॉर्मोनल जो आपकी ड्रग्स होती हैं वो आपके किस रूट से दी जाएंगी, वो आपके सबक्यूटेनियस रूट से दी जाती हैं. नेक्स्ट वन इज वॉट, इंट्रा आर्ट्रियल. इंट्रा आर्ट्रियल जो आपकी ड्रग्स होती हैं या इंट्रा आर्ट्रियल रूट जो है आपका ड्रग ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन में, ये बहुत रेयरली यूज होता है, रेयरली यूज होगा. आर्टरीज में आपके ड्रग्स को देना है, डायरेक्टली उसमें जाना है इंट्रा, उसमें ये मेजरली आपके किस में यूज होगा, एंटी कैंसर ड्रग्स गिवन फॉर लोकलाइज इफेक्ट. एंटी कैंसर ड्रग्स विच आर यूज फॉर द ट्रीटमेंट ऑफ कैंसर में आपके जो यूज हो रही हैं, दैट ड्रग्स आर बीन गिवन थ्रू दी इंट्रा आर्ट्रियल रूट. ड्रग्स जिनको हम किस लिए यूज कर सकते हैं, करते हैं फॉर द डायग्नोसिस ऑफ पेरीफेरल वेस्कुलर डिजीजेस. पेरीफेरल वेस्कुलर डिजीजेस मीन्स व्हाट, आपकी जो वेसल्स हैं, जो आपकी क्या करें, ये जो आपकी वेसल्स हैं, सॉरी, जो आपकी वेसल्स हैं क्या कर रही हैं, ये ब्लड्स को और अदर फ्लूइड्स को आपके बॉडी के ट्रैवल करके लेकर के जाती हैं, पूरी बॉडी में ट्रैवल करती है. तो अगर हमारी ये वेसल्स क्या हो रही है, नैरो हो जा रही है, नैरो मीन्स स्पेस कम हो जा रहा है, सिकुड़ जा रही है. अगर ये वेसल्स हमारी क्या होंगी, सिकुड़ जाएंगी, तो जो लिम्स है हमारे पैर है वहाँ की, सपोज करो हमारे लिम्स की वेसल्स क्या है, नैरो हो गया, स्पेस जगह कम है, तो इसको ट्रैवल करने में भी प्रॉब्लम होगी. तो उस तरीके के डिजीजेस को भी डायग्नोस करने के लिए, डायग्नोस का मतलब होता है आइडेंटिफाई करने के लिए, टू आइडेंटिफाई दी पेरिफेरल वेस्कुलर डिजीजेज वी आर यूजिंग द रूट दैट इज नोन एज इंट्रा आर्ट्रियल रूट. नेक्स्ट इज इंट्रा आर्टिकुलर रूट. इंट्रा आर्टिकुलर रूट इज वॉट, एक्चुअली आप देख सकते हैं दिस ड्रग इज बीन प्लेस इन दिस पिक्चर. कहाँ है, दिस इज द ज्वाइंट, ये आपके ज्वाइंट है. सपोज आपका जो नी का ज्वाइंट है, नी ज्वाइंट में आपके एक फ्लूइड फिल्ड होता है विच इज नोन एज साइनोवियल फ्लूइड. ये फ्लूइड आपके एज एन लुब्रिकेटिंग एजेंट भी काम करता है, लुब्रिकेशन, आप जो स्मूथली चल रहे हैं उसमें आपके काम कर रहा है, लुब्रिकेशन में आपके साइनोवियल फ्लूइड है. अब व्हाट हैपेंस, जिनको अर्थराइटिस की प्रॉब्लम होती है, जॉइंट्स पेन की प्रॉब्लम हो रही है, व्हाट हैपेन, ड्यू टू द इंक्रीज ऑफ यूरिक एसिड और देयर माइट बी अदर रीजंस आल्सो, दिस साइनोवियल फ्लूइड गेट डिस्ट्रॉयड, ये आपके क्रिस्टल फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा, जिसकी वजह से जब आप मूव करेंगे तो वो आपको बहुत सीवियर पेन को कॉज करेगा. सो दिस इज दी ड्यू टू व्हाट, दिस इज ड्यू टू द इंक्रीज ऑफ यूरिक एसिड इन द बॉडी. तो इन दैट कंडीशन इंट्रा आर्टिकुलर रूट में हम क्या करते हैं, डायरेक्टली जो आपका बोन का ज्वाइंट है, जो ज्वाइंट्स पेन हो रहा है, वहां पर हमने क्या करना है, इस इंजेक्शन को अप्लाई करना है. सो दिस इज दी कैविटी, ये कैविटी है, कैविटी मीन्स द स्पेस, ये स्पेस है, ये आपका एक जॉइंट है और एक आपका ये ऊपर से जॉइंट है. सो जो आपके जॉइंट्स हैं उन जॉइंट्स में जो कैविटी है उस कैविटी में इन ड्रग्स को अप्लाई किया जाएगा. सो दिस रूट इज नोन एज इंट्रा आर्टिकुलर रूट. ये आप इसमें देख सकते हैं, इंजेक्शंस ऑफ एंटीबायोटिक्स एंड कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स आर एडमिनिस्टर्ड.
इनफ्लेम्ड ज्वाइंट कैविटीज बाय द एक्सपर्ट. इनफ्लेम्ड मीन्स स्वेल्ड, सूजन जिनमें आ गई है उन ज्वाइंट्स में आपके दिया जाएगा. कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स, ये आपके हॉर्मोन्स हैं, उनके लिए आपके ड्रग्स दी जाती हैं, ईस्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरॉन, टेस्टोस्टेरॉन. ये सारे आपके इस तरीके की अगर प्रॉब्लम्स अराइज हो रही हैं, दैट आई एम गोइंग टू टेक अप इन दी अदर लेक्चर्स आल्सो कि क्या है ये आपके. तो अगर आप इन प्रॉब्लम से सफर कर रहे हैं तब आपको कौन सा रूट दिया जाएगा, इंट्रा आर्टिकुलर रूट इज गिवन. वेयर इट इज गिवन इन दी कैविटीज ऑफ दी ज्वाइंट्स, जो ज्वाइंट्स की कैविटीज है वहां पर दिया जाएगा. फॉर एन एग्जाम्पल, hydrocortisone in rheumatoid arthritis. I gave you the example of arthritis. Hydrocortisone जो आपका इंजेक्शन है वो किस में दिया जा रहा है आपके, अगर आप arthritis की प्रॉब्लम से सफर कर रहे हैं at that time. Now, the next one route after completing with the parenteral route, all the parts of a parenteral routes are being completed. Next one is the topical routes of drug administration. Topical means, I told you where, it is applied on the upper surface. Upper surface से आपकी skin के अंदर जो जा रही है, that is the topical route of drug administration. As you can see the definition, topical administration is the application. किस चीज़ की application है? Drug को directly, कहाँ पे किया जा रहा है? On the surface of the skin. आपकी सरफेस जो है skin की, उसके ऊपर अगर आप drug को apply कर रहे हैं, that is known as the topical administration. Includes administration of drug to any mucous membrane also. Mucous membrane जो आप ointment लगा रहे हैं, मैंने आपको example दिया था कि अगर आपको कुछ problem हो रही है, mouth में कुछ problem हो रही है, कुछ आपके जल गया, कुछ आपकी mucosal layer जो है, mucosal layer is ये protecting layer, वो अगर protecting layer हमारी अगर damage हो रही है तब हम ointment लगाते हैं. So that is also counted in what? That is also counted in topical route of drug administration, कि हम upper के surface पे use करें. फॉर एन एग्जाम्पल, आई पे आप यूज कर रहे हो, नोज पे आप अप्लाई कर रहे हैं, ईयर में है, लंग्स में आप कर रहे हैं, वेजाइना, यूरेथ्रा, कॉलन, अगर आप इनमें ड्रग के जो है अपर सरफेस पे अगर आप अप्लाई करेंगे, सो दैट विल बी नोन एज द टॉपिकल रूट ऑफ ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन. सो दीज आर द वेरियस वेज. एज यू कैन सी द वेरियस डोजेस फॉर्म विच आर गिवन थ्रू द टॉपिकल रूट ऑफ ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन, आप देख सकते हैं इस पिक्चर में. ऑइंटमेंट है आपका, लेकर के फिंगर पे हमने लिया और अप्लाई कर दिया. सो दिस इज व्हाट, दिस इज द टॉपिकल रूट. अपर स्किन की लेयर यूज हुई है, सो दैट इज द टॉपिकल रूट. एज यू कैन से, कौन सी डोजेस फॉर्म आपकी अप्लाई हो रही है स्किन पे, क्रीम्स लगा दी हमने, ऑइंटमेंट लगा दिया, लोशन लगाया है, जेल लगा लिया, ट्रांसडर्मल पैचेस. ट्रांसडर्मल पैचेस मैंने आपको बोला था, व्हाट आर दीज, एक पैच होता है, एक आपका छोटा पैच के तरीके का होगा, उस पैच के अंदर जैसे बैंडेड होती है, फॉर एन एग्जाम्पल बैंडेज काइंड ऑफ, उसमें आपके ड्रग होती है प्लेस, हम उसे रिमूव करते हैं, उसकी लेयर जो ऊपर आपके लगा होगा उसको रिमूव करके, दैट पैच इज अप्लाइड ऑन द सरफेस ऑफ द बॉडी. वो जो आप पैच अप्लाई कर रहे हैं, ड्रग के जो कॉन्स्टेंट है, दैट गेट रिलीज, धीरे धीरे रिलीज होकर के आपकी बॉडी के अंदर जाएंगे. सो दैट इज नोन एज वॉट, ट्रांसडर्मल पैच. डिस्क वगैरह है जिनको आप अप्लाई कर रहे हैं, आई और ईयर पे आप अप्लाई कर रहे हैं, कौन सी आपकी ड्रग्स होंगी टॉपिकल में, सॉल्यूशन जो आप अप्लाई कर रहे हैं आई में, ईयर में हम यूज करते हैं, सस्पेंशन आप अप्लाई कर रहे हैं जब आप डाल रहे हैं आंखों में, ऑइंटमेंट अप्लाई कर रहे हैं, नोज या लंग्स के थ्रू आप अगर ड्रग्स ले रहे हैं, लाइक स्प्रे एंड पाउडर्स, पाउडर्स हैं या आपके स्प्रे हैं जिन्हें आप नोज के थ्रू ले रहे हैं, लाइक आप इनहेल कर रहे हो, सो दैट विल बी नोन एज द टॉपिकल रूट ऑफ ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन. दैट मीन्स इफ वी आर अप्लाइंग द ड्रग ऑन द अपर सरफेस ऑफ द स्किन और the mucosal lining of the skin, that is known as the topical route of drug administration. So here the few advantages and disadvantages of the topical route of drug administration. First of all, the advantage of this, local therapeutic effect. Local therapeutic effect, local means on that particular portion only, जो भी action produce होगा उस particular portion के लिए आपको use होगा. हम जहाँ पर चोट लगी है, जहाँ पर हम जल गए, हम वहीं पर ointment लगा रहे हैं, ऐसा नहीं है कि उसका action फिर पूरी body में हमारे produce होगा, उस particular area को ही heal करेगा, उस particular area को ही ठीक करेगा. तो उस particular area, that means local, क्या प्रोड्यूस कर रहा है, थेरापूटिक इफेक्ट है, लोकल उस एरिया को ही ट्रीटमेंट कर रहा है, अनलाइक अदर बॉडी के जो आप रूट्स यूज कर रहे थे उनकी तरह पूरे बॉडी के थ्रू उसे ट्रैवल नहीं करना है. सो इट इज प्रोड्यूसिंग व्हाट काइंड ऑफ इफेक्ट, इट इज प्रोड्यूसिंग द लोकल थेरापूटिक इफेक्ट. नेक्स्ट वन,
not well absorbed into the deeper layers of the skin or mucous membrane. This is the disadvantage. Disadvantage. Why it is? क्योंकि जो आप ड्रग ले रहे हैं, मेडिसिन ले रहे हैं, हो सकता है आपने ऊपर अप्लाई किया बट आपकी जो अंदर की लेयर्स हैं वो उन लेयर्स तक नहीं जा पाएगा. मे बी पॉसिबल आपकी अपर लेयर्स तक ही इफेक्ट करेगा, जितनी एफिकेसी होगी उसकी, तो ये आपका बहुत अच्छे से एब्जॉर्ब नहीं होता है. कहाँ नहीं एब्जॉर्ब होता है? डीपर लेयर. आपको स्किन की सारी लेयर्स मैंने अभी आपको बताई, एपिडर्मिस इज देयर, डर्मिस इज देयर, सब क्यूटेनियस इज देयर, मसल्स हैं आपके, तो आपके मस्कुलर रीजन तक. तो आपके जो स्किन के लिए या टॉपिकल रूट में आप ड्रग्स यूज कर रहे हो वो सारी लेयर्स में डीपेस्ट तक नहीं जाएगी. सो दिस इज द मेजर डिसएडवांटेजेस ऑफ दिस रूट ऑफ ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन. नेक्स्ट इज व्हाट? लोअर रिस्क ऑफ साइड इफेक्ट. ये इसका एडवांटेज है. क्या एडवांटेज हो गया कि भाई इस रूट को लेने में हमें कोई नुकसान नहीं है. बहुत रेयर चांसेस होंगे कि इसके साइड इफेक्ट होंगे. जहां भी पर्टिकुलर पार्ट में हमें अप्लाई करना था वो ऑइंटमेंट हमने अप्लाई किया, सिर दर्द हो रहा है, आपने बाम या जो भी आपने लगाना है उसको आपने अप्लाई किया, तो आपको उस एरिया पर रिलीफ करेगा. आपके पूरी बॉडी पार्ट पे कोई आपके एडवर्स इफेक्ट नहीं शो करेगा, कोई साइड इफेक्ट नहीं शो करेगा. तो ये आपकी क्या है, इसकी बहुत लो रिस्क होता है, बहुत रेयर चांसेस होते हैं कोई साइड इफेक्ट आए. अदरवाइज आपके जो टॉपिकल रूट है दे आर वेरी कंसिस्टिंग ऑफ वेरी लो रिस्क. नेक्स्ट वन इज वॉट? ट्रांसडर्मल रूट ऑफर्स स्टेडी लेवल ऑफ ड्रग इन दी सिस्टम. जो आपका ट्रांसडर्मल का रूट है ये आपका क्या करेगा, धीरे धीरे मेडिसिन आपकी बॉडी में रिलीज होगी, एक स्पीड से आपके जाएगी, धीरे धीरे जाकर के रिलीज होगी. हमें तुरंत एक्शन चाहिए है, ट्रांसडर्मल से आपको तुरंत एक्शन प्रोड्यूस नहीं होगा. सो दिस इज गोइंग टू बी व्हाट? दिस इज गोइंग टू बी द डिसएडवांटेज ओनली. हमें फास्ट एक्शन चाहिए है. अगर एक स्लो स्पीड से ड्रग आपकी बॉडी में रिलीज होकर सिस्टमिक सर्कुलेशन में जा रही है, एक्शन ऑनसेट ऑफ एक्शन इज गोइंग टू बी स्लो ओनली. और ऑनसेट ऑफ एक्शन अगर स्लो है तो ऑब्वियस ही बात है कि मैं फास्ट एक्शन प्रोड्यूस नहीं हो रहा है. और किसी भी डिजीज को ट्रीट करने के लिए वी ऑलवेज वॉन्ट कि जैसे ही हमें डिजीज हुई है वो तुरंत ट्रीट हो जाए. तो ट्रीट होने के लिए हमें एक्शन को भी उसको इंक्रीज करना पड़ेगा, विच इज नॉट पॉसिबल इन दी ट्रांसडर्मल रूट. और वी कैन से विच इज नॉट पॉसिबल इन दी टॉपिकल रूट इटसेल्फ, कि टॉपिकल रूट में तुरंत एक्शन प्रोड्यूस होना नहीं हो पाएगा. स्प्रेस फॉर इनहेलेशन थ्रू दी नोज मे बी लोकल और सिस्टमिक इफेक्ट ऑल्सो. दिस इज दी important point which I placed from the note, this point that sprays, जो हम स्प्रे यूज कर रहे हैं, जो आपने नोज के थ्रू आप स्प्रे ले रहे हो या माउथ के थ्रू आप स्प्रे ले रहे हो, लंग्स वगैरह के लिए आप नोज से ले रहे हो, वो क्या हो, वो आपके लोकल में भी आ सकते हैं और सिस्टमिक में भी आ सकते हैं. सिस्टमिक का मतलब ही होता है इफ द ड्रग इज डायरेक्टली गेटिंग रीच इन टू योर ब्लड स्ट्रीम, आपके ब्लड में अगर पहुंच रही है, सो दैट इज ए सिस्टमिक इफेक्ट. तो ये जो आपकी ड्रग है वो आपके क्या कर सकती है, लोकल इफेक्ट भी प्रोड्यूस कर सकती है नोज से ले रहे हो, सिस्टमिक भी प्रोड्यूस कर सकती है. सो इफ यू वॉन्ट दी लोकल इफेक्ट, कि हमें लोकल चाहिए, हमें तो लोकल रूट था, टॉपिकल का मतलब ही है लोकल रूट है. और अगर हमारी वो ड्रग आपकी सिस्टमिक तक पहुंच रही है तो दैट इज गोइंग टू बी द डिसएडवांटेज ऑफ ओनली, कि हमें अपर सरफेस का रिलीफ चाहिए था ना कि हमें इंटरनली उसमें चाहिए था. सो दीज आर दी फ्यू एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस ऑफ दी लोकल रूट. नेक्स्ट, दिस इज व्हाट? दिस इज दी ट्रांसडर्मल. ट्रांसडर्मल में आप देख सकते हैं जो मैं आपको बता रही थी, दिस इज दी पैच. दिस पैच इज बीन प्लेस्ड ऑन दी अपर सरफेस, जो आपकी स्किन की अपर सरफेस है वहां पे इस पैच को लगा दिया गया. ड्रग आपकी धीरे धीरे रिलीज होके आपके क्या करेगी, बॉडी में अंदर जाएगी. एब्जॉर्प्शन ऑफ ड्रग थ्रू स्किन, सिस्टमिक एक्शन विल बी प्रोड्यूस. क्या इसका है, आपके स्टेबल ब्लड का लेवल आपका स्टेबल रहेगा, धीरे धीरे रिलीज हो रही है, कोई फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म आपके शो नहीं करेगी, कोई एसिड, कुछ आपके जूसेस कुछ इफेक्ट नहीं करने वाले. ड्रग मस्ट बी पोटेंट और पैच बिकम्स टू लार्ज. ड्रग जो आपकी इस पैच में लगाई जाए, दी जाए, वो आपकी पोटेंट होनी चाहिए, तभी वो एक्शन को प्रोड्यूस कर पाएगी, अदरवाइज इट्स नॉट गोइंग टू प्रोड्यूस एक्शन. सो दिस इज ऑल अबाउट द टॉपिक विच इज द रूट ऑफ ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन, विच मीन्स कि कितने वे से ड्रग आपकी बॉडी में एडमिनिस्टर की जा सकती है, पेरेंट्रल, ओरल, टॉपिकल, वॉट एवर इज दिस. सो थैंक यू एवरी वन. थैंक यू.